को श्वास रोग और खांसी हो, उनका उपाय है कि वे सीतोपलादी चूर्ण 1 चम्मच सुबह शाम ले। अगर सूखा खांसी हो तो घी के साथ चाटे, और बलगम वाला खांसी हो तो मध के साथ चाटें। और इसके साथ साथ कफ के सिरप होता है, उसको 1 चम्मच सुबह शाम पिए। बिना जल के 1 घंटा आगे पीछे जल नहीं पिए। श्वास और खांसी दोनों ही ठीक हो जाएगा। यह अच्छा दवा है खांसी और श्वास के लिए। इसे करें। जय श्री राम।